ब्रेकिंग न्यूज। एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक ईस्टर्न रशिया में आया है, जिससे पूरे पैसिफिक में खतरनाक लहरें उठ रही हैं। 13 फीट तक की लहरें कुरिल आइलैंड्स से टकराईं, जिससे बिल्डिंग्स को नुकसान हुआ और पोर्ट्स में पानी भर गया। सुनामी की चेतावनी अमेरिका से लेकर जापान तक फैल गई है। न्यूज मीडिया भारुच को सब्सक्राइब करना न भूले और कोस्टल एरियाज में लोगों को निकालने का ऑर्डर दिया गया है। अभी तक किसी की जान जाने की खबर नहीं है, लेकिन आफ्टर शॉक्स और ज्वालामुखी फटने से यह संकट और बढ़ गया है। सुरक्षित रहें और जानकारी से अपडेटेड रहें। शेयर करें।